बेटा था, उधर की तरफ ही निकाल देते, इधर ही करना जरूरी था। तो गाइस खाना खाते वक्त ये वीडियो बिल्कुल ना देखें, कृपया मेरी रिक्वेस्ट है, बिकॉज इसमें काम ही ऐसे हुए हैं। सो गाइस हम पहुंच चुके हैं और मैंने चेंज कर लिया है और ये जानवर मेरे को खाने आ गया है। इधर घुमाना जरा कैमरा, इधर इधर इधर। गाइस दोबारा दिखाता हूँ एक बार। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज का सुविचार है, इंसान की सफलता उसके हाथों की लकीरों में नहीं होती, इंसान के माथे के पसीने में होती है। कहने का मतलब है कि इंसान सोचता है कि मेरे हाथों की लकीरों में तो ये काम लिखा ही नहीं, या इसमें मेरे को सफलता मिले ही नहीं, तो वो काम करता ही नहीं। लेकिन उसको ये नहीं पता कि काम कोई भी हो, अगर आप मेहनत और ईमानदारी से करोगे तो उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। इसी से रिलेट करते हुए मैं आपको एक बात बताती हूँ। मैं तकरीबन 10th 11th क्लास में थी, तो ऐसे ही घर पे, पहले हम कहीं और रहते थे, तो वहां पे ऐसे ही घर पे कोई बाबा आया, मतलब घूमता हुआ आटा वगैरह मांगने के लिए। तो सब उसको अपना हाथ दिखाने लगे, तो मैंने भी दिखा दिया। तो उसने मेरे हाथ में देख के उसने ये बोला कि ये लड़की मतलब आगे नहीं पढ़ेगी, इसकी पढ़ाई बस 12वीं तक है। तो उस टाइम तो मैंने कुछ सोचा नहीं, मैंने कहा ठीक है। लेकिन मैंने 12th भी की, मैंने ग्रेजुएशन भी की, मैंने बीएड भी की, मैंने डबल एमए भी की। मतलब अपने पूरी फैमिली में मुझसे ज्यादा पढ़ा हुआ कोई नहीं है। वो चीज थी कि मैं अगर उस लकीरों को सोच के, जब बाबा ने जो बोला कि मतलब ये 12th से ज्यादा पढ़ेगी नहीं, अगर मैं ऐसे ही बैठी रहती कि बाबा ने तो ये बोला है, मैं तो आगे पढ़ ही नहीं सकती, तो वो कुछ, तो मैं आगे इतनी पढ़ाई में कर ही नहीं पाती। कहने का मतलब आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि लकीरों को ना देखते हुए अपने पसीने को देखे, अपनी मेहनत करते रहे, लगन से अपने काम में जुटे रहे, तो सफलता आपको मिलेगी। सुविचार कैसा लगा? अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आज के व्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ मैं 12 बजे से, और मेरा काम सारा खत्म हो चुका है। कपड़े वगैरह भी मैंने धो लिए हैं, सूख भी रहे हैं। ब्रेकफास्ट भी कर लिया है। ब्रेकफास्ट में तो खैर क्या, चाय ही पी थी। आज तो मेरा फास्ट है, और मेरे पति को मैंने उनका ब्रेकफास्ट करा दिया है, और अभी जरा वो अंदर है। कहाँ गए? हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू हेमराज ब्लॉग। वो कैसे हैं गाइस आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे, फर्स्ट क्लास, मस्त बिंदास। तो सावन में सब लोग एंजॉय कर रहे होंगे। बस अभी थोड़े दिन की बात हो रहा है, सावन फिर चला जाएगा अफसोस। फिर मैं अपना अच्छी डाइट लेना शुरू करूंगा, मतलब अपने एग वैग, जो कि मेरे सब कुछ बंद करा दिया है इसने, अंडे वंडे सब कुछ बंद करा दिया है। तो जल्दी मैं स्टार्ट करूंगा। हटा भी लो कैमरा। अच्छा लग रहा है, बोलते रहो। खुश हो जाते हैं थोड़े से उसमें ही, बस मैं तो मजाक कर। बहुत पंगे लेती है ये मेरे से, ठीक है। अभी सिलेंडर उठाकर ऊपर रखना था, तो उसमें भी है ना कुछ ऐसी चीज हो रही थी, हाँ मिट्टी लगी हुई थी कहीं दीवार पे, तो मैं उसको हटा रहा था, ताकि वो चीटी ने बिल बनाया हुआ था, तो मैं उसको सारा मैंने लकड़ी से हटाया। मैंने कहा उसको मैं साफ कर दूंगा। फिर कहते आपको तो बस काम फैलाना आता है, आपको बस काम। अरे उसको छुटा के चले गए। उसके बाद जब मैंने सफाई की हुई है, तो नीचे ही आऊंगा ना, नीचे है ना झाड़ू। भरोसा नहीं है ना? अच्छा, छोड़ के आ जाओ। भरोसा ही तो नहीं है ना आपको? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है भरोसा। बिना भरोसे के यहाँ तक आ गई चलते। खुद ही बोल रहे हो भरोसा नहीं है मेरे को। काम का नहीं है ना, काम की बात करते हो आप। इनका जहाँ पे जो होता है ना, वहीं पर छोड़कर चलते बनते हैं। मैं तो चीजें मैं दिखाती नहीं हूँ, कोई बात नहीं। काम की बात? कोई बात नहीं, मैं इग्नोर करती हूँ, कोई बात नहीं। काम की बात, काम की बात। ऐसे तो बोलना भी नहीं मैंने, काम की बात। ऐसे तो मैंने बोला भी नहीं है, काम की बात, काम की बात नहीं है ना। भरोसा है तो बोला भी नहीं, भरोसा नहीं। ऐसे बोलते हैं, ऐसे जैसे आप बोल रहे हो। व्रत कर रखा है इसलिए छोड़ रहा हूँ आज। हाँ, व्रत कर रखा है, छोड़ रहे हो। बिल्कुल भी नहीं छोड़ते हैं। मतलब क्या करा है मैंने? क्या करा है मैंने? हैं? अपना काम करो, जाओ। ठीक है गाइज, अभी तो मॉर्निंग का यही था। आगे क्या होता है बने रहना व्लॉग में, तो देखते हैं आगे क्या होता है। और मेरे व्लॉग आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो भी नए हैं वीडियोस देखने आते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना।
अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए। मेरी कोशिश यही होती है आप लोगों के लिए मैं अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आऊँ, अच्छा आपको एंटरटेन करूँ। तो किस तरह के आपको व्लॉग चाहिए, किस तरह के आपको प्रैंक चाहिए, वो भी आप कमेंट करके मेरे चैनल पे बता सकते हो, मैं उसको डेफिनेटली पूरा करूंगी। हेलो गाइज, गुड इवनिंग। शाम हो चुकी है, शाम के 6:30 हो रहे हैं और सुबह के बाद मैं अभी ही क्लिप ले रही हूँ। उसके बाद तो बस मतलब लंच वंच किया था और फिर आरवी का स्कूल का टाइम होता है तो वो स्कूल चले गए, फिर सिस्टर आई, फिर मतलब जो डेली का रूटीन चलता है वही। उनके जाने के बाद जैसे कि आज मेरा फास्ट भी है तो बस मैं भी थोड़ी देर सो गई थी। काफी टाइम हो गया मुझे उठे हुए और सिस्टी अपना होमवर्क वगैरह उसने कर लिया है। अभी सिस्टी को ज्यादा से ज्यादा वीडियोस में इसलिए नहीं ले रहे क्योंकि उसके यूनिट टेस्ट चल रहे हैं, तो वो थोड़ा बहुत पढ़ाई करती है, थोड़े बहुत अपना बाहर फिर खेलना होता है उसको, क्योंकि पूरा दिन अंदर अंदर मतलब। और अभी बैठे हुए मेरे माइंड में एक प्रैंक आया है बहुत जोरदार। तो प्रैंक क्या है, अभी आरवी है नहीं, वो स्कूल गए हुए हैं। अब स्कूल से आने का टाइम हो रहा है, मतलब 7, सवा 7 बजे तक वो स्कूल से आ जाएंगे और शायद उसके बाद भी वो कहीं जाएं। तो देखती हूँ प्रैंक हो पाता है या नहीं, पर ट्राई करते हैं, ट्राई करने में क्या ही जा रहा है। और प्रैंक है फाट प्रैंक। फाट प्रैंक की आज मेरा खाली पेट है, आज मेरा फास्ट है तो मेरे पेट में गैस बन रही है और मैंने एक साउंड डाउनलोड कर लिया है और वो मेरे फोन में है। आईफोन से वीडियो शूट करनी है तो फोन जब भी मतलब मेरे को उनके ऊपर करना होगा तो मैं अपना वो साउंड ऑन कर दूंगी और फिर रिएक्शन देखना उनका क्या होता है। तो मैं सोच के ही हंसी आ रही है। देखते हैं प्रैंक सक्सेसफुल हो पाता है या नहीं। तो बने रहना व्लॉग में, मजा आने वाला है बहुत। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन के। तो अभी फिलहाल मैं अपना फास्ट का खाना वाना बनाती हूँ, पूजा करती हूँ, फास्ट ओपन करती हूँ। उसके बाद आरवी का भी टाइम हो जाएगा और फिर देखते हैं उनका क्या रिएक्शन होता है, उनके ऊपर प्रैंक हो भी पाता है या नहीं। तो इसीलिए गाइस मिलती हूँ आपसे, वीडियो में जरूर बने रहना, स्किप मत करना। अच्छा पता नहीं अपडेट कहाँ से मिला। उधर की तरफ ही निकाल देते, इधर ही करना जरूरी था। नहीं दे क्या कोई काम नहीं है सुबह सुबह। क्या था ये, क्या था ये?